नमस्कार दोस्तों। आपका एक बार फिर से हमारे चैनल हेल्थ टिप्स में स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं सर्दी और जुकाम को दूर करने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे। वैसे तो सर्दी और जुकाम आम सी बीमारी है, मगर इसका इलाज सही तरीके से और समय पर नहीं किया जाए तो ये रोग खतरनाक रूप भी ले सकता है। जुकाम अपने साथ कई और परेशानियां भी हमारे सामने लेके आता है, जैसे बलगम, सिर दर्द, बदन दर्द आदि। सर्दी के मौसम में जुकाम और भी भयंकर हो जाता है, इसलिए हमें इस बीमारी का इलाज समय रहते कर लेना चाहिए ताकि हम इससे होने वाले नुकसान से बच सकें। सर्दी जुकाम नाक से शुरू होता है और धीरे धीरे इसका प्रभाव पूरे शरीर पर पड़ने लगता है। सर्दी जुकाम से छुटकारा पाने में आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय अत्यधिक फायदेमंद रहते हैं। तो हम आज आपको कुछ खास उपाय हैं वो हम आपको बता रहे हैं। इन्हें यूज़ लेके और हम बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के हमारी सर्दी और जुकाम को दूर कर सकते हैं। नंबर एक उपाय, यदि आपको गले में खराश की परेशानी हो और आपकी नाक बंद हो जाए तो 1 गिलास गर्म पानी लेना है, उसमें चुटकी भर नमक मिलाएं और फिर गरारे करें। इससे गले की खराश की शिकायत दूर होगी और ये नुस्खा कीटाणुओं को शरीर में दोबारा आने की संभावनाओं को बिल्कुल नील कर देता है। दूसरा उपाय है हल्दी के सेवन से। हल्दी का सेवन जुकाम के उपाय करने में बहुत ही असरदायक उपाय है। सर्दी जुकाम होने पर हल्दी वाला दूध पिएं। इसके लिए हल्दी, एक तो साधारण हल्दी आती है, एक आमा हल्दी है जो किसी पंसारी की दुकान पे आपको इजीली मिल जाएगी, उसका यूज करें, वो ज़्यादा फायदेमंद है। इससे गले का कफ दूर होता है और जुकाम में भी आराम मिलता है। हल्दी एक छोटा सा टुकड़ा जलाकर उसका धुआं लेने से भी नाक बहना कम हो जाएगा और जुकाम से राहत मिलेगी। नंबर 3, अगर हम गर्म पानी में 1 गिलास गर्म पानी लें, उसमें नींबू निचोड़ कर उसमें शहद 1 चम्मच मिलाकर पीने से भी विटामिन सी की कमी दूर हो जाएगी और इससे भी हमें जो जुकाम के अंदर बहुत अधिक फायदा मिलेगा। तुलसी का प्रयोग, अगर हम तुलसी का प्रयोग करते हैं सर्दी जुकाम के उपचार में तो ये भी आपके लिए बहुत अधिक फायदेमंद रहता है। तुलसी की पत्तियों को चबाकर खाने या पानी में उबाल कर भी हम इसका सेवन कर सकते हैं। अगर पानी में उबाल के हम इसका सेवन काढ़ा बना लेते हैं और इसको ठंडा करके अगर हम इसको यानी हल्का ठंडा जैसे चाय की तरह अगर इसको हम पीते हैं तो भी हमें बहुत अधिक फ़ायदा रहता है। तो हम तुलसी का उपयोग भी कर सकते हैं। तुलसी, पुदीना, काली मिर्च और अदरक, इन सभी को चाय बनाते समय चाय पत्ती डालने के बाद ये सब चीज़ें हम डालें और अगर इसका हम उपयोग करें, चाय की तरह पिएं, तो ये भी बहुत ही अधिक कारगर उपाय है और इससे हमें सर्दी जुकाम में बहुत अच्छे से राहत मिल जाती है। रोजाना दिन में 2 बार अगर हम शहद व अदरक को मिलाकर सेवन करें तो भी हमें सर्दी जुकाम का जो ये बीमारी है इससे बहुत अधिक आराम मिलता है। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? अधिक से अधिक इसे शेयर करें, हमें कमेंट्स द्वारा बताएं, जैसे हमें और भी जो आपके दोस्त, मित्र, परिवार के हैं उनको इसका फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।